जारी कर दिया है। नैनीताल समेत कई जिलों के स्कूल कॉलेज बंद है। सुरक्षा के मद्देनजर ये फैसला लिया गया है। 9 जिले ऐसे हैं जहां पर मौसम विभाग के जरिए भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। यानी कि आने वाले 3 दिन जो हैं वो प्राकृतिक आपदा को लेकर बेहद खतरनाक हो सकते हैं। ऐसे में ये अलर्ट इसलिए जारी किया जाता है ताकि लोग अपने घरों में ही रहें, लोग किसी भी तरह से बाहर ना निकले, या फिर जो दूसरे राज्यों के सैलानी हैं जो इस तरफ रुख करने की सोच रहे हैं वो फिलहाल अपना कार्यक्रम, अपनी यात्रा टाल दें।